आज मेरे पास आए हैं आईफोन। नहीं, आईफोन की कॉपी है। बहुत सारे ब्रांड्स ऐसे हैं जो कर रहे हैं आईफोन के कैमरा डिज़ाइन को कॉपी, बट क्वालिटी वाइज नहीं कर सकते। देख सकते हैं पूरे फ़ोन की डिस्प्ले के चितड़े उड़े पड़े थे, अलग रिफ्लेक्टर वगैरह अलग रखे थे। हमने कस्टमर की डिमांड पर इसकी डिस्प्ले चेंज करी। होना तो बैक पैनल भी चेंज था, बट कस्टमर का बहुत ही कम बजट था। अब कस्टमर की हालत देख के हमने सिर्फ डिस्प्ले ही चेंज करवाई उनसे, और बैक पैनल वही चिपका कर उन्हें बहुत ही कम प्राइस में सिर्फ 950 रुपये में फोल्डर चेंज करके दे दिया। कस्टमर हमारे लिटरली काफ़ी ज़्यादा हैप्पी हो गए थे, क्योंकि प्राइस रेंज भी बहुत अच्छी थी और उनका फोल्डर भी चेंज हो गया था, फ़ोन चलने लायक था। अगर आपको भी कराना था कॉन्टैक्ट ज़रूर करें।